आपके बच्चे को अगर ठंड लग जाती है तो वो होम्योपैथी के थ्रू हम उसे किस तरीके से सही कर सकते हैं और कौन सी ऐसी होम्योपैथीज़ हैं जिनका उपयोग करने से हमारे बच्चे को सर्दी में काफ़ी ज़्यादा आराम मिलता है। कई बारी क्या होता है कि बच्चों को सर्दी बहुत ज़्यादा लग जाती है और जिसकी वज़ह से उसकी छाती काफ़ी ज़्यादा ब्लॉक हो जाती है, साँस लेने में उसको प्रॉब्लम आ जाती है और बच्चा बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। स्टार्टिंग जुकाम से हो जाती है, उसके बाद कोल्ड बन जाता है, उसके बाद वो इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि बच्चा बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है, वो साँस भी नहीं ले पाता है। ऊपर से हम उसको क्लोथ्स इतने सारे पहना देते हैं, उसमें अनकम्फर्टेबल भी फ़ील करता है बच्चा।